ये है A14 5G 6 GB 128 GB। ये हमको अरे ये इसका स्पेसिफिकेशन है 20,999। 6 GB 128 GB। डब्बे में खाली फ़ोन है, अंदर इसका कुछ नहीं है। इमेज एक्शन पिन दिया है, डेटा केबल टाइप C टू टाइप C। यूज़र मैनुअल, बस इतना ही है। ये है मोबाइल लाइट ग्रीन कलर। काफ़ी बड़ा फ़ोन है।